Our today's topic is again chapter industrialization. Manchester comes to India and early entrepreneurs. On that day, we were doing demand of Indian cotton textile. Earlier, it was Indian cotton textile. So, demand of Indian cotton textile was more because rich people of England prefer to wear Indian cotton textile because of better quality and of better finishing touch. So that's why demand of Indian textile was more in those days, and demand of raw cotton was less. But with the coming of industrialization in Britain, जैसे ब्रिटेन में इंडस्ट्रियलाइजेशन आई, डिमांड ऑफ इंडियन टेक्सटाइल रिड्यूस्ड एंड रॉ कॉटन इंक्रीज्ड, बिकॉज़ ब्रिटिश हैड टू फीड देयर इंडस्ट्रीज एंड नाउ दे नीडेड रॉ कॉटन. वेरियस रिस्ट्रिक्शंस वर इम्पोज्ड ऑन कॉटन टेक्सटाइल इम्पोर्ट by the British industries. Now our weavers, they had to pay custom duties. So that's why demand of raw cotton was increased and cotton textile decreased. So आपको इसका reason तो समझ आया होगा, why demand of cotton textile decreased and demand of cotton, raw cotton increased? क्योंकि ब्रिटेन में खुद की इंडस्ट्रीज आ चुकी थी. अब वो क्यों चाहेंगे इंडिया से कॉटन टेक्सटाइल आए, वो तो अपनी कंट्री में ही कॉटन टेक्सटाइल बनाएंगे ना. तो दे वांटेड टू प्रमोट देयर इंडस्ट्रीज अर्लियर. अब मैं यहाँ पे आपको बताऊंगी, पहले जो एक्सपोर्ट था इंडिया से जो कॉटन टेक्सटाइल जाती थी, दैट वाज 33%. 33% हम कहेंगे कि कॉटन टेक्सटाइल was exported from India to Britain. 33% जो पहले कॉटन टेक्सटाइल इंडिया से जाती थी. अब years आप बता सकते हो 1811 and 12 में this demand was 33%. 1811 and 12 में ये demand कितनी थी, 33%. But in 1850-51 it left 3%. 1850 and 51 में ये डिमांड कितनी रह गई, ओनली 3%. अर्लियर द डिमांड वॉज 33%, बट नाउ इट लेफ्ट ओनली 3%, मीन्स डाउन चली गई कॉटन टेक्सटाइल की डिमांड. डाउन गई किसकी डिमांड, डाउन गई कॉटन टेक्सटाइल. अर्लियर इट वॉज, आपको मैंने ईयर्स भी बताए हैं, यू हैव टू नोट डाउन द ईयर्स ऑल्सो. अर्लियर द डिमांड वॉज 33% in 1811 and 12, but in 1850 and 51 it left only 3%. सिर्फ 3% रह गई, ठीक है. अब यहीं पे हम बताएंगे अर्लियर, इसी में यहाँ पे एक्स्ट्रा बताओगे, रॉ कॉटन जो थी, रॉ कॉटन वॉज एक्सपोर्टेड फ्रॉम इंडिया टू ब्रिटेन, इट वॉज ओनली 5%. 5% रॉ कॉटन जाती थी, बट नाउ demand of raw cotton increased to 35%. 35% हो गई, from 5% to 35%. Is it clear? And in 1870 cotton textile, ये जो raw cotton है ना, cotton इसकी होगी 50%. 1870 में 50% चली गई, 1870 में 50%. ये है कॉटन टेक्सटाइल. कॉटन टेक्सटाइल 33 से 3% आ गई, रॉ कॉटन जो थी 5% से 50% तक चली गई. रॉ कॉटन अर्लियर 5% से 35% से 50% तक चली गई. तो डिमांड ऑफ रॉ कॉटन इंक्रीज्ड. नाउ इज इट क्लियर, कॉटन टेक्सटाइल की डिमांड डाउन गई, रॉ कॉटन की डिमांड इंक्रीज होगी इन ब्रिटेन, बिकॉज विद द कमिंग ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन इन ब्रिटेन.
So next is, there was civil war in America in those days. What do you mean by civil war? When there is war between, civil war. When there is war between people of different social groups of the same country, that is known as civil war. And in those days, civil war occurred in America. America mein kya start hogi? Civil war. So earlier, America was also giving the supply of raw cotton. But now, Britain was totally dependent upon India for the raw cotton, because supply of raw cotton from America got disrupted. America mein khud ki country mein civil war ho gayi. Earlier, raw cotton was, supply of raw cotton to Britain was also given by America. Ab America ke khud ke ghar mein hi ladai hogi, to America ne raw cotton bhejni band kar di. And for raw cotton, Britain totally depended upon India, because India was the colony of Britain. And Indian weavers had to face lots of problems because there was shortage of raw material in India. Finer variety of raw cotton was exported to Britain. Ab kiska business bada raw cotton ka? Kiska down gaya cotton textile? Why cotton textile demand, cotton textile came down? Because of the, with the coming of industrialization in Britain. Why the supply of cotton disrupted from America? Supply of raw cotton disrupted from America to Britain. Why disrupt hui thi? Because in America there was civil war. Civil war start hui thi. And for raw cotton, Britain totally dependent upon India. Is it clear? ये इस वजह से लर्न कर लो. एमसीक्यू में अगर पूछेंगे आपको पेपर में एमसीक्यू क्वेश्चन आने हैं, जैसे अभी मैंने क्वेश्चन बना के बोले सेम है. किसकी डिमांड डाउन गई? रॉ कॉटन की, कॉटन टेक्सटाइल की. आपको इस वजह से लर्न करना है, ठीक है. किसकी डिमांड बढ़ गई? रॉ कॉटन की. व्हाई डिमांड ऑफ रॉ कॉटन इंक्रीज विद द कमिंग ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन. कहां पे इंडस्ट्रियलाइजेशन आई? ब्रिटेन. क्यों अमेरिका से कॉटन की सप्लाई नहीं आती थी? बिकॉज ऑफ सिविल वॉर. तो ब्रिटेन वाज टोटली डिपेंडेंट अपॉन India for the cotton, raw cotton. Why on India? Because India was the colony of Britain. So, इसके बाद आपका next आ जाता है factories come up topic, early entrepreneurs. अब इसमें आप बताओगे factories come up वाले में, note down the one mark questions. First cotton mill in Bombay. First cotton mill in Bombay was set up in 1854. Bombay mein kab mill set up hui? First cotton mill was set up in Bombay in which year? 1854. You have to learn for one mark. And in 1864, four mills were set up. First cotton mill was set up in, कहाँ पे सेट अप हुई? फर्स्ट कॉटन मिल बॉम्बे 1854. एंड देन फोर मिल्स वर सेट अप. एंड देन जूट मिल वाज सेट अप इन बंगाल. जूट मिल वाज सेट अप इन बंगाल इन 1855. बंगाल इन 1855. एल्गिन मिल Elgin Mill was set up. Elgin Mill was set up in Kanpur in 1860. Elgin Mill was set up in Kanpur in 1860. First spinning and weaving mill was set up in Madras. First spinning and weaving mill कहाँ पे set up हुई? Madras. First cotton mill Bombay. Jute mill Bengal. And then spinning and weaving Madras. Elgin mill Kanpur. ये सारे बच्चे one mark questions बन जाने आपके. Next, four mills then also set up in India.
ऐसे ही। नेक्स्ट इज इन बंगाल द्वारकानाथ टैगोर, द्वारकानाथ टैगोर सेट अप या एस्टैब्लिश सिक्स जॉइंट स्टॉक कंपनीज। द्वारकानाथ टैगोर, यू हैव टू राइट द नेम द्वारकानाथ टैगोर इन बंगाल, द्वारकानाथ टैगोर established six joint stock companies, six joint companies. He earned wealth through China trade. द्वारकानाथ टैगोर के पास पैसा कहाँ से आया? He earned wealth through China trade. He earned wealth through China trade. द्वारकानाथ टैगोर in Bengal established six joint stock companies. He earned wealth through China trade. In Bombay, Dinsha Patel, ब्रैकेट में पारसी, Dinsha Patel पारसी था ये। इन बॉम्बे Dinsha Patel एंड जमशेद जी मुसरवंजी टाटा Dinsha Patel एंड ये नेम है अर्ली एंटरप्रेन्योर के, Dinsha Patel एंड जमशेद जी मुसरवंजी टाटा built huge industrial empires in India. In Bombay, Dinsha Patel, Parsi man, and Jamshedji Nusarwanji Tata built huge industrial empire in India. Built huge industrial empire in India. Jamshedji Nusarwanji Tata is known as father of Indian industries. Who is known as father of Indian industries? Jamshedji Nusarwanji Tata. He is known as father of Indian industries. Seth Hukamchand, a Marwari businessman. Set up first jute mill. Seth Hukamchand, a Marwari businessman, ये पारसी बिजनेसमैन थे, Dinsha Patel. Seth Hukamchand, a Marwari businessman, set up first jute mill in Calcutta in 1717. G.D. Birla was also Marwari businessman. G.D. Birla. So this is about Indian entrepreneur. Who is known as father of Indian industry? Jamshedji Nusarwanji Tata, who set up first jute mill in India. किसने सेटअप की? सेठ हुकमचंद एंड पारसी बिजनेसमैन। हु वाज द पारसी बिजनेसमैन? जीडी बिरला और Dinsha Patel। Dinsha Patel, हु इज मारवाड़ी बिजनेसमैन? सेठ हुकमचंद और Dinsha Patel, जीडी बिरला।
आपको दिनचर्या रिलेटेड आपको किसी भी फॉर्म में क्वेश्चंस आएंगे, इज इट क्लियर? आपको इनकी इंडस्ट्रीज पूछ सकते हो, इज नोन एज फादर ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, जमशेदजी नुसरवंजी टाटा, इज इट क्लियर? इंडियन एंटरप्रेन्योर्स, अर्ली एंटरप्रेन्योर्स. नेक्स्ट इज जूट मिल कैलकटा, वो ब्रिटिश की थी. फर्स्ट जूट मिल सेटअप बाय इन कैलकटा बाय, अभी मैंने बोला सेठ हुकमचंद इन 1917, मारवाड़ी बिजनेसमैन. नेक्स्ट यू हैव टू राइट द नेम ऑफ थ्री कंपनीज, थ्री यूरोपियन मैनेजिंग एजेंसीज, यूरोपियन मैनेजिंग एजेंसीज, यूरोपियन मैनेजिंग एजेंसीज. These businessmen, these entrepreneurs, ऐसे सुन लो इसको, had to face lots of problems with the coming of British. Though they were rich, but they also had to face problems with the coming of British. जैसे मैंने कल बताया था, workers had to face problems. Workers lost their occupations as the work was done by machines. Weavers also had to face lots of problems because raw cotton was exported to Britain. And weavers, there was shortage of raw material in India. And weavers lost their charm of bargaining. Custom duties they had to pay while carrying their clothes to Britain. So in this way, weavers also had to face lots of problems. There were gumasthas also. Gumasthas gave strict punishments to the weavers if they delay in their work. You have done all these. Okay? Now these entrepreneurs, they also have to face problems with the coming of British. इन लोगों के साथ ऐसा क्या हुआ, ये लोग तो बहुत रिच थे, तो व्हाट टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स दे हैड टू फेस? पहले तो इनके पास पैसा ही कहाँ से आया, थ्रू चाइना ट्रेड और कॉटन शिपमेंट टू ब्रिटेन, या तो ये चाइना में ओपियम की सप्लाई देते थे थ्रू योर शिप्स, इनके अपने शिप्स थे, एंड दे गेव सप्लाई ऑफ ओपियम टू चाइना. इन नाइन्थ क्लास यू हैव रेड अबाउट ओपियम ट्रेड, चाइना में ओपियम जाता था, ओपियम पता है ना, ड्रग्स. तो चाइना में ओपियम, ये लोग चाइना में ओपियम की सप्लाई देते थे, या तो उनको यहाँ से पैसे आया या फिर कॉटन शिपमेंट टू ब्रिटेन, क्योंकि ब्रिटेन में कॉटन की डिमांड ज्यादा थी. दैट्स व्हाई दी ये जो रिच पीपल है, दे अर्न प्रॉफिट थ्रू दी ट्रेड. कौन से ट्रेड से पैसा आया? थ्रू कॉटन शिपमेंट टू ब्रिटेन और थ्रू ओपियम ट्रेड टू चाइना. ठीक है, अब इनकी प्रॉब्लम्स क्या थी? तो इनको जैसे ब्रिटिश आए, इन्होंने इनकी इंडस्ट्री, इनके जो इनके शिप शिप थे उससे इनको बाहर कर दिया. ब्रिटिश ने खुद के शिप इंट्रोड्यूस किए. दीज पीपल हैड टू फेस लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम्स. ब्रिटिश ने थ्री मैनेजिंग एजेंसी सेटअप की. ब्रिटिश सेटअप देयर थ्री मैनेजिंग एजेंसीज. अब उसमें क्या होता था, ये लोग सिर्फ इन्वेस्ट करते थे, डिसीजन मेकिंग पावर वॉज इन द हैंड्स ऑफ ब्रिटिश. अब ये लोग सिर्फ अपना पैसा लगाते थे, फाइनेंशियल हेल्प करते थे, बट ऑल द डिसीजंस वर टेकन बाय ब्रिटिश. और जब डिसीजन मेकिंग पावर इन कंपनीज के हाथ में थी, तो वो इनकी फेवर में तो कभी भी डिसीजंस नहीं लेंगे. तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू राइट द नेम ऑफ दीज एजेंसीज, थ्री मैनेजिंग एजेंसीज, यूरोपियन मैनेजिंग एजेंसीज. फर्स्ट है बर्ड हैगलर्स, बर्ड हैगलर्स एंड कंपनी, बर्ड हैगलर्स, नेम ऑफ द यूरोपियन मैनेजिंग एजेंसीज, Bird Haglers and Company. First, Bird Haglers and Company. Next, Andrew Yule. Andrew Yule. Andrew Yule. Next. First up, Bird Hagler and Company. Next, Andrew Yule. And then Jordan Skinner. Jordan Skinner.
learn the name of these agencies set up by Europeans. इनको कहते हैं यूरोपियन मैनेजिंग एजेंसीज. इंडियन एंटरप्रेन्योर्स दे हैड टू इन्वेस्ट मनी बट डिसीजन मेकिंग पावर वाज इन द हैंड ऑफ दीज एजेंसीज. सो इन दिस वे एंटरप्रेन्योर्स दे हैड टू फेस लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम विद द कमिंग ऑफ ब्रिटिश. नेक्स्ट इज इतनी इंडस्ट्रीज थी तो वेयर डिड द वर्कर्स कम. वर्कर्स कहाँ से आते थे तो हम कहेंगे फ्रॉम द नियर बाई एरियाज वर्कर्स केम टू द इंडस्ट्रीज. जो एरियाज पास वाले विलेजेस होंगे वर्कर्स वहीं से आएंगे ना. फॉर एग्जाम्पल बॉम्बे में रत्नागिरी से वर्कर्स आते थे. इन बॉम्बे जितनी भी इंडस्ट्रीज थी इन द इंडस्ट्रीज ऑफ बॉम्बे वर्कर्स केम फ्रॉम रत्नागिरी. इन द इंडस्ट्रीज ऑफ बॉम्बे वर्कर्स केम फ्रॉम रत्नागिरी. And in Kanpur, workers came from nearby villages. Kanpur में workers कहाँ से आते थे? From nearby villages. In Bombay, workers came from कहाँ से आते थे? Bombay में workers from Ratnagiri. And in Kanpur, nearby villages. So workers came from the nearby areas. Here you can see a one pic. This is of jobber. ये jobber की आपको pic दिख रही होगी. jobber, jobber कौन होते थे? Those who recruited jobber. ये jobber, jobber who recruited workers to the industries. Jobbers recruited workers to the industry. Who were known as jobber who recruited so workers to the industries. Jo industries mein workers ko rakhwate the unhe kya kaha jata tha? Jobber. Jobber moved from village to village and then they hired workers and recruited them in the industries. They were given special rights by the industrialists. Jobbers got commissions from two sides, from industrialists and from the workers. क्योंकि industrialists का उन्होंने काम easy किया उनके लिए workers रखवाए and workers को काम दिलवाते थे. That's why workers also gave them commissions. So who were jobbers? For people who recruited workers to the industries. वो लोग जो इंडस्ट्रीज में वर्कर्स को रखवाते थे एक हिसाब से आप कह सकते हो एजेंट्स. इंडस्ट्रीज के एजेंट दे मूव फ्रॉम विलेज टू विलेज एंड दे हायर्ड वर्कर्स देन रिक्रूटेड देम इन द इंडस्ट्रीज. दे गॉट स्पेशल राइट्स फ्रॉम द इंडस्ट्रीज. इनको स्पेशल राइट्स मिले हुए थे इंडस्ट्रीज की तरफ से एंड और क्या करते थे? दे गॉट कमीशन फ्रॉम टू साइड्स. कौन कौन इन्हें कमीशन देता था? फर्स्टली इंडस्ट्रीज या फिर वर्कर्स. दोनों ही इन्हें कमीशन देते थे जॉबर्स को. तो जॉबर्स कौन होते थे? पीपल हु रिक्रूटेड वर्कर्स टू द इंडस्ट्रीज. टुडे वी हैव डन द टॉपिक रॉ कॉटन की डिमांड डाउन गई. सॉरी इंडियन टेक्सटाइल की डिमांड डाउन गई. रॉ कॉटन की डिमांड इंक्रीज हुई. आपको ये फिगर लर्न करनी है. अर्लियर द डिमांड ऑफ कॉटन टेक्सटाइल वाज 1811 एंड 12 में जो डिमांड इंडियन टेक्सटाइल की 33% थी वो रहेगी सिर्फ ओनली 33%. मींस डिमांड ऑफ इंडियन टेक्सटाइल केम डाउन क्योंकि ब्रिटेन में क्या आ चुकी थी? खुद की इंडस्ट्रीज. किसकी डिमांड बढ़ी? रॉ कॉटन की. Earlier the demand was only 5%, but now it reached to 35%. It means वो 33 से 3 आ गई, but ये 5 से 35 हो गई. Raw cotton की demand बढ़ने का reason industrialization came in Britain, and now British wanted to protect the protect their industrialists. ठीक है, we have done to India of Britain में Indian cotton textile की demand ज़्यादा थी. क्योंकि वो फाइनर वैरायटी की होती थी. बट अब ये डिमांड डाउन जा चुकी थी.
फिर हमने एंटरप्रेन्योर्स के बारे में पढ़ा। एंटरप्रेन्योर्स सबसे पहले तो हमने मिल्स के बारे में पढ़ा। बॉम्बे में फर्स्ट कॉटन मिल सेटअप हुई, कलकत्ता में जूट मिल सेटअप हुई, एल्गिन मिल कानपुर में सेटअप हुई। दीज आर ओनली वन मार्क क्वेश्चन। फिर हमने पढ़ा फादर ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, जमशेद जी नुस्तरवंजी टाटा। ठीक है, फिर हमने और भी पढ़े जैसे कि द्वारकानाथ टैगोर, तो बंगाल में इसने क्या स्टार्ट की थी, सिख जॉइंट स्टॉक कंपनी, जो कि इसकी बाद में बिजनेस डूब भी गया था। हिज कंपनी सैंक डाउन बट ही शोड बेस टू अदर इंडस्ट्रियल्स, दूसरों को रास्ता दिखाया। फिर हमने यहाँ पे पढ़ा दिनशा पेटेट, एंड देन वी हैव ऑल्सो रेड अबाउट सेठ हुकमचंद। दिनशा पेटेट फारसी, सेठ हुकमचंद मारवाड़ी बिजनेसमैन, वी हैव रेड अबाउट दीज। ठीक है, सेठ हुकमचंद ने क्या सेटअप की, जूट मिल, फर्स्ट जूट मिल इन कलकत्ता कौन से ईयर में, 1917 में। ठीक है, सेठ हुकमचंद सेटअप फर्स्ट जूट मिल इन कलकत्ता इन 1717। तो आपने ये सारे पढ़े हैं। ठीक है, तो इस वे से आप इनको वन वन मार्क के लिए अपना प्रिपेयर करोगे।